हवान विभाग ना अधिकारी ए के शर्मा मीडिया साथे बातचीत कर रहा है सीधा जी सिक्स से एट्थ मई तक और आपका जो सौराष्ट्र कस्ब है दो दिन थर्ड में और फोर्थ में आइसोलेटेड जगह में रहेगा और जो फिफ्थ में को स्कैटर्ड रहेगा उसका अगले तीन दिन फेयरली वाइड स्प्रेड रहेगा सिक्स सेवन एट्थ मे ये आज का फोरकास्ट दिया गया है और जो टेम्परेचर है दो से चार डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर डाउन होने का अगले पाँच दिन में पूर्वानुमान दिया गया है और अहमदाबाद और आसपास क्षेत्र का जो है इसमें क्लियर स्काई रहेगा अगले चौबीस घंटा तक और जो उच्चतम तो तापमान है फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहने का संभावना है दीवान में जो डिस्ट्रिक्ट आज रेन का रेन थम का दिया गया है इसमें जो डिस्ट्रिक्ट आ रहा है इसमें आ रहा है बनसकंठा पाटन साबरकंठा गुजरात या नॉर्थ रीजन में और सो जो सौराष्ट्र कच्छ में जो डिस्ट्रिक्ट आ रहा है अमरेली भावनगर और कच्छ में इसके आगे गुजरात की जो नॉर्दर्न नॉर्थ गुजरात की जो पार्ट है वो भी एक्सटेंड करेगा मतलब और भी एक्सटेंड होगा सिस्टम अगले छः दिन तक तो बारिश का संभावना है हाँ okay. okay. अभी बन रहा ना आज पहला सिस्टम आया ना इसलिए इतना सिस्टम एक साथ आ गया

દરેક વખતે કમોસમી વરસાદ ખેડૂતો માટે આફત લઈને આવતો હોય છે રાજ્યમાં ફરી એકવાર કમોસમી વરસાદનું સંકટ તોડાયું છે આ સંકટ આઠ તારીખ સુધી છે રાજ્યમાં આજથી લઈને આઠ તારીખ સુધી આ સંકટ રહેશે રાજ્યમાં વરસાદને લઈને હવામાન વિભાગે યલ્લો એલર્ટ જાહેર કર્યું છે તો પવન સાથે વરસાદ આવશે ગાજવીજ સાથે વરસાદ આવશે તેવી પણ આગાહી કરવામાં આવી છે રાજ્યમાં આજથી આઠ તારીખ સુધી સંકટ તોળાયેલું છે એક બાજુ કાળઝાળ ગરમી પડી રહી છે ત્યારે બીજી બાજુ માવઠું આવશે અને સૌથી મહત્વની વાત કે કેરીના પાકને નુકસાન થશે